दोस्तों जैसे कि हमने पिछली वीडियो डाली थी पार्ट 1 सोलर लैंप की। उस वीडियो में हम बता नहीं पाए थे आपको उस लैंप में क्या कमी थी, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए मैं शॉर्ट वीडियो डालता हूँ। आइए इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ इस लैंप में क्या कमी थी। ये देखिए इसका सेल खराब है। वैसे इसका सेल वाला नीला वाला है, ये वाला सेल डालेंगे इसमें हम। ये देखिए चेक करेंगे इसको, ये ठीक है। इसमें टाँक के मार के सोल्डर आयरन की मदद से आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में लास्ट में। चलिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ही बताएं।